सीगल जो कि जॉनथन एंथन द्वारा लिखी गई स्टोरी है। सीगल की एक बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी जिसमें सीगल अपने लिमिटेशंस को पुश करते हुए बहुत ही हाई फ्लाई करती है और अपने परफेक्शंस को हमेशा पाने की कोशिश करती है कि एंडलेस प्रोसेस है। जैसे कि इनफाइनाइट पॉसिबिलिटी मेकिंग ऑलवेज परफेक्ट, यही चीज को बहुत ज्यादा स्ट्राइव करती है। पर एट द एंड देखा जाए तो आप कभी परफेक्शंस को पा ही नहीं सकते हैं क्योंकि परफेक्शन जैसी कोई चीज ही एग्जिस्ट नहीं करती है। जैसे सीगल उड़ान भरती है, ये कहानी काफी इंस्पायरिंग है और आपको भी एक बार जरूर पढ़ना चाहिए।